नमस्कार आपको। आज एतवार की सुबह हम लाए हैं आपके लिए की टैप साउंड्स ऑफ एंड ई स्पोर्ट्स MK1300 मिनी। एक्चुअली हमने इसको पार्टली कवर किया है अपने रिव्यू और अनबॉक्सिंग वीडियोस में, परंतु इतना डिटेल में नहीं जितना कि इस वीडियो में आपको देखने और सुनने को मिलेगा। बिना टाइम वेस्ट किए हम आपको दिखाते और सुनाते हैं MK1300 मिनी के की टैप साउंड्स। ये वाला कीबोर्ड आता है लीनियर ऑटोमू रेड स्विचेस के साथ जो हॉट स्वैपेबल नहीं है। रेड स्विचेस की टैप साउंड ब्लू स्विचेस से नोटिसेबली कम होती है। ये तो आपको पता ही होगा कि क्यों कम होती है ना? तो करो एंजॉय इस वीडियो को। इस प्रोडक्ट से रिलेटेड और भी वीडियोस हैं हमारे चैनल पर, साथ ही साथ 30 से ज्यादा पॉपुलर कीबोर्ड के रिव्यू वीडियोस भी। तो अपनी मेहनत की कमाई खर्च करने से पहले उन सब वीडियोस को जरूर देखें। लिंक्स मिल जाएंगे आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन में। अगर इस प्रोडक्ट से रिलेटेड आपका कोई सवाल हो तो लिखो कमेंट और पूछो हमसे, जवाब मिलेगा तुरंत। अगर वीडियोस अच्छे लगे तो ही लाइक करना और शेयर भी। चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलना। मिलते हैं अब आपसे अगले वीडियो में। जय राम जी की। एक और बात, अगर आप चाहते हो सुपर डिस्काउंटेड रेट पर लेना एंड ई स्पोर्ट्स का MK1300 मिनी तो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर क्लिक करें।